एक दिन दादी बाजार जाने के लिए तैयार होती है। वो अपनी पीली चिड़िया को बड़े प्यार से पुचकारती है और बिल्ले से अलर्ट रहने को बोलती है। फिर वो अपने हेक्टर कुत्ते को पीली चिड़िया का ध्यान रखने को कहती है और कहती है कि अगर उससे कुछ हुआ तो हेक्टर को गोली मार देगी। बिल्ला दादी को बाजार जाते हुए देख बहुत खुश होता है। थोड़ी देर बाद बिल्ला बिजूका बनके पीली चिड़िया के पास आता है और चिड़िया को पिंजरे से निकाल लेता है। अचानक हेक्टर वहाँ आ जाता है और बिल्ले पर भड़कता है। बिल्ला उसे अपनी लकड़ी की नकली टांग मारता है। हेक्टर उसकी लकड़ी की टांग अपने दांतों से तोड़ देता है। बिल्ला नीचे गिरता है। बिल्ले के हाथ से निकलकर चिड़िया उड़ जाती है। बिल्ला एक टांग से भागता है। हेक्टर उसके पीछे भागता है। कुत्ता बिल्ले को पकड़ लेता है। तभी दादी को आता देख उसे याद आता है कि दादी को अगर चिड़िया नहीं मिली तो वह उसे गोली मार देगी। कुत्ता बिल्ले के ऊपर पीला पेंट करता है। उसे पिंजरे में चिड़िया की जगह बिठा देता है और पीली चिड़िया का नाटक करने को बोलता है। दादी के आते ही बिल्ला चिड़िया की तरह सीटी बजाने लगता है। दादी बिल्ले को चिड़िया समझ के बहुत खुश होती है और कुत्ते को भी शाबाशी देती है।